मुझे ठीक लगे था ठीक है पाचा ठीक होती वो ठीक हो गया माता मान जो की होगी चलो बोलो बोल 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 राम राम बेसारिया ने लाइक शेयर सब्सक्राइब करियो हरी ससील गाँव की भजन कहीं भी जान ला हमारी बुआ के रे केड़ा के दांत बताइयो किसे लगे दांत चढ़वाए वे नहीं बता करो तो हम थारते बताओगे वो चढ़वा लियो बताइयो वे कमेंट करके ना फिर उन्हें चढ़वा देंगे थारे भी। हाँ आया आया ये गुरु जी का फोन आवाज आई सत्संग में आया आया ये गुरु जी का फोन आवाज आई सत्संग में सासू जाली ससुरा जालिया दोनों जालिए साथ सासू जाली ससुरा जालिया दोनों जालिए साथ उड़े गाँव ये बजावे सारी रात आवाज आई सत्संग में उड़े गाँव ये बजावे सारी रात आवाज आई सत्संग में आया आया ये गुरु जी का फोन आवाज आई सत्संग में आया आया ये गुरु जी का फोन आवाज आई सत्संग में जेठा जालिया जेठानी जाली दोनों जालिए साथ जेठा जालिया जेठानी जाली दोनों जालिए साथ उड़े गाँव ये बजावे सारी रात आवाज आई सत्संग में उड़े गाँव ये बजावे सारी रात आवाज आई सत्संग में आया आया ये गुरु जी का फोन आवाज आई सत्संग में आया आया ये गुरु जी का फोन आवाज आई सत्संग में देवर जालिया दुरानी जाली दोनों जावे साथ देवर जावे दुरानी जावे दोनों जावे साथ वो ते गावे ये बजावे सारी रात आवाज आई सत्संग में वे ते गावे ये बजावे सारी रात आवाज आई सत्संग में आया आया ये गुरु जी का फोन आवाज आई सत्संग में आया आया ये गुरु जी का फोन आवाज आई सत्संग में गुरु भी आवे चेला भी आवे दोनों आवे साथ गुरु भी आवे चेला भी आवे दोनों आवे साथ वो ते नाम देवे एक बार आवाज आई सत्संग में वे ते नाम देवे एक बार आवाज आई सत्संग में आया आया ये गुरु जी का फोन आवाज आई सत्संग में आया आया ये गुरु जी का फोन